يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المرء على دين خليله أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم ممبر شریف پر جلوہ فراز جملہ علماء ملت اسلامیہ محترم سامعین و حاضرین صاحب خانہ بالخصوص خلیفہ مفتی اعظم ہند قاضی شہر بنارس حضرت العلام الحاج غلام یاسین صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ اور جملہ سامعین و سامعات السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اللہ رب العزت کا فضل ہے اس کی دی ہوئی توفیق سے ہم اور آپ آج کی اس مبارک بزم میں شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے ٹھنڈک کا زمانہ ہے آپ سب بہت دیر سے یہاں ظاہر ہے کہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے علماء خطبہ کو سماعت کر رہے ہیں اور ایک بڑی معزز شخصیت اور بڑی معتبر شخصیت آپ کے درمیان حاضر ہے عمر کے اس پڑاؤ میں وہ رات کے 1:30 بجے ممبر شریف پر بیٹھے ہوئے ہیں میری مراد قاضی صاحب قبلہ سے ہے اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے لیکن ہمارے ایاز بھائی قبلہ اور جملہ کارکنان کو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ حضرت کو کم سے کم رات میں نہ پریشان کریں کیونکہ عمر کے اس پڑاؤ میں اگر وہ جلسے میں آ جاتے ہیں تو یہی بڑی بات ہے لیکن خیر ان کی موجودگی آپ سب کے لیے ہم سب کے لیے باعث برکت ہے اللہ تبارک و تعالی ان پرانے مبلغین کا سایہ ہم سب پر دراز فرمائے اور ہمیں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے ظاہر ہے کہ مجھ سے پہلے آپ نے بہت ساری قیمتی باتیں ملاحظہ کی ہوں گی میں آپ کے علم میں کوئی خاصا اضافہ نہیں کر سکوں گا لیکن چونکہ میں نے گڈو بھائی سے کہا بھی کہ رہنے دیجئے رات کافی ہو گئی ہے اور بہت دیر سے تقاریر چل رہی ہیں ابھی سخت شاید ہی لوگ کچھ بیٹھے ہوں یا سننے کے لیے تیار ہوں انہوں نے کہا نہیں آپ آئیے اور بولیے میں نے کہا ٹھیک ہے میں آ جاتا ہوں چونکہ صاحب خانہ اور جو دعوت دیتا ہے اور دعوت قبول کرنے کے بعد انسان اس کا جو ہے وہ پابند ہو جاتا ہے کہ اس کی بات کو مانا جائے تو خیر چند باتیں میں عرض کر دیتا ہوں اگر آپ سننے کے لیے تیار ہیں تو کچھ تھوڑی سی بات میں آپ سے عرض کر دیتا ہوں اگر آپ اجازت دیں تو یہ مقبولیت کی گھڑی ہے جلسے کا اختتام ہے میں چند شعر ہمارے اور آپ کے نبی سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں خراج عقیدت کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کی اجازت ہے پڑھوں درود شریف پڑھیے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم
गम सभी राहतों तस्कीन में ढल जाते हैं, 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 जब करम होता है हालात बदल जाते हैं, जब करम होता है हालात बदल जाते हैं, गम सभी राहतों तस्कीन में ढल जाते और इसमें अहमद का वजीफा है हर एक गम का इलाज, इसमें अहमद का वजीफा है हर एक गम का इलाज, लाख खतरे हो इसी नाम से टल जाते तेरे हो इसी नाम से टल जाते हैं, गम सभी राहतों तस्कीन में ढल जाते हैं। मौलाना नौशाद साहब कबला बैठे हैं, सभी उलमा बैठे हैं, लेकिन ये हजरत का ताल्लुक मिर्ज़ापुर से है, एक अदारे से, और मैं हजरत के मदरसे में जा भी चुका हूँ एक मरतबा, तो अल्लाह तबारक व ताला इनकी भी उम्र में बरकतें अता फरमाए, और इस दौर में जो लोग मदरसा चला रहे हैं इखलास के साथ, ये बहुत बड़ा काम है, अल्लाह तबारक व ताला उनको मजीद बरकतें अता फरमाए। मैं इनकी नज़र कर रहा हूँ, ये शेर इनकी तरफ से पेश कर रहा हूँ, और जब हम कहते हैं ना कि हम किसी की तरफ से पेश कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि वो कुछ पैसे हमें दे, यानी ये मकसद नहीं होता है, मकसद ये होता है कि किसी की इंसान जद्दोजहद देखता है, किसी की काविशें देखता है, कोशिशें, उसका अखलास देखता है, तो जब कोई शेर ऐसा होता है जो उसकी शख्सियत को बाज़ाक़ा टच कर रहा होता है, तो इंसान कह देता है कि ये शेर इनकी तरफ से मैं पेश कर रहा हूँ, ठीक है, तो मुलाजा फरमाए। जब करम होता है हालात बदल जाते हैं, और रख ही लेते हैं भरम उनके करम के सदके, रख ही लेते हैं भरम उनके करम के सदके, जब किसी बात पे दीवाने मचल जाते हैं, जब किसी बात पे दीवाने मचल जाते हैं, जब करम होता है हालात बदल जाते हैं, जब करम होता है हालात बदल जाते हैं। दरूद पाक पढ़ें, अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
सलातुम सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैंने जिस आयत करीमा की तलावत का शरफ हासिल किया है उसके हवाले से और जो हदीस मुबारक मैंने तलावत की है पढ़ी है उसके हवाले से चंद बातें मैं आपसे अर्ज करूँगा। सोहबत के हवाले से, अच्छी सोहबत के हवाले से, ठीक है। सोहबत आप जानते हैं किसको कहते हैं, मालूम है आपको? सोहबत इंसान के लिए बहुत बड़ी चीज़ है कि हम जैसे लोगों की सोहबत में रहते हैं हमारे ऊपर उनका बहुत बड़ा असर पड़ता है। इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया है कि सच्चों का साथ इख्तियार करो और सच्चे लोगों के साथ रहो। जो अच्छे लोग हैं, जो दीनदार हैं, मुत्तकी हैं, परहेजगार हैं, अब मैं ये अपनी तरफ से बात कह रहा हूँ, तो ऐसे लोगों की सोहबत इख्तियार करनी चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस बात को नहीं मानते कि सोहबत का भी कोई असर हो सकता है। अच्छा, जितने लोग जा आ रहे हैं, बेटा जरा सा बच्चे से मैं कहूँगा थोड़ी 10 मिनट बैठिए, बस 10 मिनट की बात है, या हो सकता है कुछ ज्यादा भी लगे। मैं तो ये कि सोहबत को जो नहीं मानते कि नहीं इसका कोई असर नहीं है, इसका असर होता है, बहुत असर होता है। और मेरे आका सरवर दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान अपने दोस्त के दीन पर होता है, यानी उसकी जो एक्टिविटीज़ हैं, उसके जो कारनामे हैं, उसका जो तरीक़ा है, बाज़ औक़ात हम भी उस तरीके पर चल पड़ते हैं और उसका असर हमारे ऊपर होता है। हज़रत शेख सादी शिराज़ी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक दिन मैं नहा रहा था और मिट्टी जो है वो बदन पर मल रहा था। मिट्टी मलने से मुराद ये नहीं कि वो ये आम मिट्टी जो ज़मीन पर होती है वो मल रहे थे, मतलब ये कि जो नहाने की मिट्टी होती है, क्योंकि पहले इतने साबुन इस्तेमाल नहीं किए जाते थे और वो बनते भी नहीं थे, तो वो नहाने की ख़ास किस्म की मिट्टी होती है। कि फरमाते हैं कि मैं जब उसको बदन पर मल रहा था तो मुझे उससे गुलाब की खुशबू आ रही थी। तवज्जो है आपकी, सुन रहे हैं कि आपकी मर्जी पर है, यानी नकीब साहब की मर्जी पर तो मैं नहीं करूंगा तकरीर, लेकिन आपकी मर्जी पर अगर आप कहेंगे तो मैं बोलूंगा, आप कहेंगे तो मैं खत्म करूंगा। तो ये है कि फरमाते हैं कि उस मिट्टी से गुलाब की खुशबू आ रही थी, तो मैं हैरान रह गया कि मिट्टी से भला गुलाब की खुशबू कैसे आ सकती है। भाई चमेली से भी गुलाब की खुशबू नहीं आती, चंपा से भी नहीं आती, और दूसरे फूलों से गुलाब की खुशबू तो नहीं आती। गुलाब की खुशबू अलग है और फूलों की खुशबू अलग है। तो फरमाते मैंने मिट्टी से पूछा कि बता तेरे अंदर से ये गुलाब की खुशबू कैसे आ रही है। तो मसला ये था कि मिट्टी असल में कुछ दिनों तक गुलाब की सोहबत में थी, गुलाब के साथ थी, तो इसलिए उसके अंदर गुलाब की खुशबू थी। अब चूंकि वक्त नहीं है, वरना जो बच्चे बैठे हैं, नौजवान तलबा हैं, और ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चा बात को समझे, अगर एक दो बच्चे भी पढ़े लिखे हैं या जानते हैं समझते हैं, तो मैं उनको साइंटिफिक एतबार से भी इस बात को समझा सकता हूं इस दौर में कि ये जो इंसान होता है ना, इंसान के बदन से हर वक्त किरणें निकलती रहती हैं। वक्त होता तो मैं हदीस पाक से भी कुछ इसके बारे में कलाम करता कि ये निकलती रहती हैं। अब साइंस ने भी इस चीज़ को माना है कि जब आप किसी इंसान के पास बैठते हैं तो उसके बदन से किस्म की शुआएं या किरणें या एक वे हाँ वो आप वो निकलता रहता है और उसका असर सामने वाले इंसान के ऊपर होता है। तो ये तो एक साइंटिफिक बात है कि जब हम इसकी तरफ जाएंगे तो फिर बहुत सारी बातें खुलेंगी और बहुत सारे एतराजात और जवाबात और फिर ये मसले होंगे। लेकिन चूंकि हदीस पाक में ये बात है कि सोहबत का असर इंसान के ऊपर होता है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस बात को तस्लीम नहीं करते, नहीं मानते कि सोहबत का क्या असर हो सकता है, हम तो जो है वो बड़े नेक हैं, बहुत अच्छे हैं, हमारा ईमान मजबूत है, तो हम दूसरों की सोहबत में रहेंगे तो हमारा क्या बिगड़ जाएगा। यानी कि हम अगर शराबियों की सोहबत में हैं, जुआड़ियों की सोहबत में हैं, या ख़राब लोगों की सोहबत में हैं,
तो हमारा कुछ नहीं होने वाला, यानी हम बहुत मजबूत हैं। याद रखिए कि काजी साहब बैठे हुए हैं, मैं इनकी मौजूदगी में ये बात कह रहा हूँ, तो आप समझिए कि कितनी जिम्मेदारी से ये बात कह रहा हूँ कि नबी का बेटा भी अगर खराब लोगों की सोहबत में रहना शुरू कर दे और कुफ्र की सोहबत में रहे तो काफिर हो जाता है। ये बात है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा काफिरों की सोहबत में रहता था और आप उसको मना फरमाते थे कि नहीं, तुम इनकी सोहबत में न रहा करो, न बैठा करो, लेकिन वो कहता था नहीं। नतीजा क्या निकला आप सब जानते हैं कि क्या मामला हुआ कि यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ऐ नूह, ये तुम्हारे घर वालों में से है ही नहीं, तुम्हारी औलाद में से नहीं। यानी कुरान का जो उसलूब है उस उसलूब के साथ कुरान ने यह बात बयान फरमाई, लैसा मिन अहलिक। तो सोहबत इंसान के लिए बहुत बड़ी चीज है। अब इस सोहबत पर थोड़ी देर आप तवज्जो दें कि आपकी और हमारी सोहबतें कैसी हैं, हम कैसे लोगों के साथ बैठते हैं, हमारा उठना बैठना किन लोगों के साथ है। हम ज्यादातर उन लोगों को तरजीह देते हैं जो दुनियावी मामलात में ज्यादा हैं या फॉरवर्ड हैं, तो हम उनके साथ बैठना पसंद करते हैं। हमें लगता है कि हम किसी पॉलिटिकल इंसान के साथ बैठेंगे तो हमारे हमारी राजनीतिक जानकारी में इजाफा होगा, चाय की दुकानों पर, चौराहों पर, या किसी के घर पर किसी, अब तो लोग घरों में बैठते हैं, बाज़ औक़ात घर मुअय्यन कर लेते हैं कि चलो शाम को तुम्हारे घर पे बैठा जाएगा या फलां के पोर्च में बैठा जाएगा, तो वहां जो हमारी जो गैदरिंग होती, जो सोहबत होती है हमारी, वो किस तरह की होती है, ये हमें गौर करना है कि हम कैसे लोगों की सोहबत में, ऐसे लोगों की सोहबत में जो नमाज ही नहीं पढ़ते, जिनको सजदों की तौफीक नहीं है। और कितने ही मुसलमान ऐसे होंगे कि जिन्होंने आज तक कुरान को छुआ भी नहीं होगा, यानी हाथ नहीं लगाया होगा, टच नहीं किया होगा, ऐसे होंगे। और ये बात मैं सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा हूं कि अंदाजे से इतनी बड़ी बात कह दूं, मेरा तजर्बा है, मैंने देखा है कि ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने कुरान को छुआ नहीं है आज तक। अब आप बताइए कि उन लोगों की सोहबत में अगर हम बैठेंगे तो हमारे ऊपर क्या असरात मरतब होंगे, और फिर हमारे बच्चे हमारी सोहबत में हैं तो हम उनसे असर ले रहे हैं और हमारे बच्चे हमसे असर ले रहे हैं असर। इसलिए अपनी सोहबतों को अच्छा कीजिए और बेहतरीन लोगों के पास बैठने की कोशिश कीजिए। जो इंसान जब आप उसके पास बैठें तो आपको दीनी तौर पर कुछ फायदा हो, आपको कुछ मिले, जैसे कि आप रात में यहाँ बैठे हैं, ये उलमा की सोहबत है, आप यहाँ बैठे हैं और यहाँ बैठकर आप कुछ बात सीख रहे हैं या समझ रहे हैं, और अगर नहीं भी सीख रहे हैं या नहीं भी अगर ये तकरीर ना भी करें, तकरीर ना भी की जाए, तो भी आप अगर नेक लोगों की सोहबत में बैठे हैं तो उसका असर आपके ऊपर पड़ेगा और आप उसके असर को लेंगे। तो इसलिए अच्छों की सोहबत में बैठने की कोशिश कीजिए। मैं ये सिर्फ तकरीरी जुमला नहीं है, मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि आप अच्छे लोगों की सोहबत में बैठिए। जो लोग हसद से, जलन से, गीबत से, चुगली से, इन चीजों से दूर रहते हों, ताकि आपके अंदर जितनी भी बहुत सारी ऐसी हमारी फिजिकल डिजीज हैं जो सोहबत की बुनियाद पर पैदा होती है। देखिए अब धीरे धीरे बाब खुल रहा है, मैं नहीं चाहता कि ज्यादा बात खुले, लेकिन ये भी बीमारियां सोहबत की वजह से पैदा होती हैं। बिलाशुबा हुजूर ने इरशाद फरमाया कि कोई मर्ज जो है वो मुतादी नहीं है, और ये भी एक कैद के साथ बात है, लेकिन यहाँ मैं सोहबत की वजह से ये बात इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि जिस्मानी बीमारियों से खतरनाक रूहानी बीमारियां हैं, और जब रूहानी बीमारियां किसी को लग जाएं तो जिस्म तो वैसे ही काम करना छोड़ जाता है। तो आपको इस बात का ख्याल रखना होगा कि हम अपनी सोहबतों को अच्छा करें, अच्छे लोगों के साथ बैठें, और ऐसे लोगों के साथ बैठें जिन जो हमारी हाँ में हाँ ना मिलाते हों, सिर्फ हमारी, यानी हमने कोई बात की तो वो कहते हैं हाँ सही कह रहा है, आपने सही फरमाया, आप तो बिल्कुल सही कह रहे हैं। ऐसे लोगों के साथ बैठें जो आपकी खामियां निकाल सकें, जो बता सकें आपको आपके मुंह पर के, देखिए आपके अंदर ये बात है, आप इसको दुरुस्त कर लीजिए, अच्छा कर लीजिए। अब तो ये कल्चर चला गया, वरना हजरत बैठे हैं ये जानते हैं कि पहले, और जो बुजुर्ग लोग बैठे हैं वो भी जानते होंगे कि पहले मोहल्ले में
कोई बच्चा किसी दूसरे का भी हो लेकिन कोई गलत हरकत करते मोहल्ले का कोई शख्स देख ले तो उसे टोक देता था, ये क्या कर रहे हो, ये अच्छी बात नहीं है, या कम से कम शिकायत करता था उसके घर वालों से। लेकिन अब ये कल्चर धीरे धीरे खत्म। उसकी वजह क्या है कि वो खुद जानता है कि अगर मैं इसको टोकूंगा तो पलट कर ये भी तो कोई बात मुझसे कर देगा, यानी मेरे अंदर भी तो कोई ना कोई बात होगी, कहीं ऐसा ना हो कि उल्टा मुझे ही जवाब दे दे। तो चूंकि शख्सियतें अब उतनी निखरी हुई नहीं रह गई हैं, तो हमें ये कोशिश करनी होगी कि हम अब जो बात मैंने कही है कुरान के हवाले से, अल्लाह फरमाता है कि सच्चों की सोहबत इख्तियार करो, जो सच्चे लोग हैं, अच्छे लोग हैं और परहेजगार लोग हैं उनकी सोहबत इख्तियार कीजिए, उनके पास जाइए। को अब यही लोग कहते हैं कि भाई क्यों जाया जाए, बहुत सारे लोग हैं वो कहते हैं अल्लाह वालों के पास जाने से क्या फायदा मिलता है। मेरा मौजू ये नहीं है कि मैं अकीदे पर कोई बात लंबी करूं, लेकिन ये तो फायदा आपको मिलता है जो जिसका जिक्र मैं यहाँ कर रहा हूँ कि कितना बड़ा फायदा है कि आप उनकी सोहबत में बैठेंगे तो आपको ये उसका नतीजा मिलेगा, आपको ये फायदा उसका जो है वो मिलेगा। मेरे आका सरवर दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो की सोहबत में जो लोग बैठते थे उनके अंदर जो खसाइस पैदा हुए पूरी दुनिया में वो किसी के अंदर पैदा नहीं हुए, यानी मकाम और मर्तबे के एतबार से, क्वालिटी के एतबार से। कुरान ने खुद कहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहु, अब हुजूर की सोहबत में रहने वालों का जिक्र जब कुरान ने किया है तो क्या हसीन जिक्र किया है, आप देखिए पढ़िए कितना बेहतरीन जिक्र है कि वो कैसे लोग हैं, आपस में कैसे नर्म दिल हैं, कैसे एक दूसरे पर रहम करने वाले हैं, एक दूसरे के को नफा पहुंचाने वाले हैं, उनको फायदा पहुंचाने वाले हैं। और इंसान तो बेहतरीन इंसान वही होता है जो दूसरों को फायदा पहुंचाए, खैरुन नास मन यनफउन नास, बेहतरीन इंसान वही है जिससे फायदा हासिल किया जाए। आप तो लोगों का मिजाज ये बन गया कि मुझसे कोई फायदा क्यों हासिल करेगा, यानी मेरे घर में बोर है तो मैं कहता हूं कि मैं बोर से फायदा उठाऊंगा, बगल वाला क्यों मेरे बोर से फायदा उठाए, यानी मेरे घर में जो है वो हैंडपंप है सामने लगा हुआ तो मैं चाहता हूं कि सिर्फ मैं ही इससे फायदा उठाऊं, बगल वाला फायदा ना उठाए। ये हमारा तरीका बन रहा है ना, बनता जा रहा है धीरे धीरे, लेकिन इंसान बेहतरीन वही है कि जिससे दूसरे भी फायदा उठाए। और जब हम सहाबा की जिंदगी पढ़ते हैं तो हमें ये चीज पता चलती है कि सहाबा ने किस तरह, यानी वो कैसे जो है वो भलाई का पैकर थे कि उनसे जो है वो सारी दुनिया फायदा उठाती, सारे लोग पैर मोड़ कर बैठे, बेटा आप बुरा मत मानिएगा, पैर मोड़ कर बैठे, तो उनसे कैसे जो है लोग फायदा उठाते थे, कितना फायदा उठाते थे। बल्कि खुदा की कसम अगर आप किसी एक सहाबी को भी अच्छे तरीके से पढ़ें और गौर करें तो आपको पता चलेगा कि सहाबा का अमल ही ये होता था, उनका उठना ही सुबह इसलिए होता था कि हमसे कोई फायदा उठाए, हम किसी को फायदा पहुंचाएं, हम फायदे के लिए चलें, फायदे के लिए कमाएं, और सिर्फ अपना फायदा नहीं बल्कि दूसरों का फायदा, दूसरे हमसे फायदा हासिल करें। एक दो मिसालें नहीं, हजारों मिसालें। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर के साहबी, हुजूर की सोहबत में रहने वाले, आप देखिए कितने मौके ऐसे आए कि जिन मौकों पर हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जन्नत को खरीद लिया, यानी हुजूर की जबान से हुजूर ने इरशाद फरमाया कि मैंने बदले में तुझे जन्नत अता कर दी। हुजूर एक साहब के पास गए, उनके पास एक कुआं था, मीठा कुआं पानी का, तो मदीने शरीफ में उस वक्त पानी की किल्लत, हुजूर ने कहा कि आप ये कुआं मुझको दे दें और बदले में जन्नत ले लें। तवज्जो है, सुन रहे हैं, और देता वही है जो मालिक हो, ये बात भी समझने वाली बात है ना कि दे वही दे सकता है कि जो मालिक हो। अब ये रुमाल आप मुझसे मांगिए तो मैं इस वक्त नहीं दे सकता क्योंकि मैं इसका मालिक नहीं हूँ, पता नहीं किसने मुझे अभी दिया है ला करके, तो ये मेरा रुमाल नहीं है, हाँ कब्जा मेरा जरूर है लेकिन मालिक मैं इसका नहीं हूँ, अब आप मुझसे, मैं इसको नहीं दे सकता, कैसे दूंगा भाई क्योंकि इसका मालिक नहीं हूँ। तो हुजूर ने फरमाया कि तुम ये कुआं दे दो, बदले में जन्नत ले लो। वो गरीब आदमी थे, उन्होंने कहा कि नहीं हुजूर मुझे पैसे की जरूरत है। तो मेरे आका सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला ने मौजूद नहीं थे, वो बाद में आए, तो सहाबा ने कहा कि उस्मान आज तो अजब मामला हुआ। हजरत उस्मान गनी ने कहा कि वो क्या, कहा कि हुजूर तशरीफ ले गए थे और कुआं खरीद रहे थे, बदले में जन्नत दे रहे थे लेकिन उसने बेचा नहीं, तो फरमाया ये बात है तो चलो मैं खरीद लेता हूँ, और आप तशरीफ ले गए और उस कुएं को खरीद लिया
और खरीद करके हुजूर की बारगाह में आए और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, क्या वो जन्नत वाली जो बात आपने कुएं के हवाले से की है वो सिर्फ उस इंसान के साथ खास है या वो हम लोगों के साथ भी मामला हो सकता है? हुजूर ने फरमाया, नहीं, वो जो भी मुझे खरीद कर देगा मैं उसके बदले में उसे जन्नत दूंगा। तो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला ने कहा, या रसूलल्लाह, मैंने वो कुआं खरीद लिया है, उसे कबूल फरमा ले, उसके बदले में मुझे जन्नत अता फरमाए। और एक दो मरतबा अब वो कुआं क्या, उस कुएं से सारा मदीना फायदा उठाता था। और आप यकीन हैरान होंगे कि वो कुआं आज भी मदीना शरीफ में मौजूद है, आज भी मौजूद है। और बाकायदा जो मदीने की गवर्नमेंट है उसके अकाउंट में उस कुएं के हवाले, यानी उनका अकाउंट जो है हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खुला हुआ है। और आप यकीन कीजिए कि जो काम इखलास के साथ किया जाए, खुलूस के साथ किया जाए, वो बहुत देरपा होता है, बहुत दूर तक जाता है और वो बहुत दिन तक चलता है। और जो इखलास के साथ ना हो वो उठता है और खत्म हो जाता है, उठता है और खत्म। कितनी ऐसी तंजीम तहरीक आप देखिए बनती है, खत्म हो जाती है। लेकिन यकीन जानिए कि जब इखलास के साथ, खुलूस के साथ आप कोई काम करेंगे तो वो बहुत देर पाओगे। हाँ, तो ये हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला की बात मैंने बताई। तो ये सोहबत से ये चीजें पैदा होती हैं कि इंसान फायदा पहुंचाने का जज्बा सहाबा के अंदर कैसे पैदा हुआ, किस तरह से उनके अंदर ये जज्बा पैदा हुआ। आप गौर करें, अरब की तारीख पढ़िए, अरब के लोगों का मिजाज ये नहीं था, उनका मिजाज बड़ा जबरदस्त था, बहुत जबरदस्त कौम थी वो, लेकिन ऐसी नर्म दिल और ऐसा जो है वो लोगों को फायदा पहुंचाने वाले बन गए कि आप उनकी मिसाल नहीं दिखा सकते पूरी दुनिया के अंदर जैसा उन्होंने फायदा पहुंचाया। और एक मरतबा नहीं, चार मरतबा या छह मरतबा हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला को हुजूर ने जन्नत अता फरमाई। आप गौर करें और सोचें, और ये भी समझने वाली बात है कि मालिक जो होता है वही जन्नत को दे सकता है ना भाई, जो जन्नत का मालिक हो वही जन्नत को। अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें मुख्तार कुल बनाया है, मालिक बनाया है, उस खालिक ने उन्हें मालिक बनाया है। और मालिक कैसे बनाया है, अगर आप इजाजत दें तो मैं, हालांकि मैं तकरीर के दरमियान अशार तरन्नुम में पढ़ता नहीं हूं, लेकिन आपकी तबीयत देखकर मैं चाहता हूं कि दो तीन एक शेर मैं जो है वो अर्ज कर दूं, तज़मीन के साथ अर्ज कर दूं कि मालिक कैसे बनाया। तवज्जो है, शेर जो है वो इधर का ही है लेकिन तर्ज जो है वो सरहद पार की है और तज़मीन भी सरहद पार की है। लेकिन आप असल शेर को सुनिएगा, मैं तज़मीन के साथ इसको पढ़ता हूँ। नजरे उशाक नबी है ये मेरा हर फे गरीब, मिंबरे बाज पे लड़ते रहे आपस में खतीब, ये अकीदा रहे अल्लाह करे मुझे को नसीब, मैं तो मालिक ही कहूंगा के हो मालिक के हबीब, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। अल्लाह ने उनको मालिक बनाया। तो आप अब ऐसे लोगों की सोहबत में भी ना बैठा करें जो दुनिया खराब करें, और ऐसे लोगों की सोहबत में ना बैठें जो दीन खराब करें। वो कई लोग तो ऐसे होते हैं जो उनको मालिक ही नहीं मानते, कहते नहीं कि हुजूर मालिक हैं, वो कहते वो कैसे मालिक हो सकते हैं। आप इस बात पर भी तवज्जो, लोग उन लोगों की सोहबत में भी बैठते हैं, जो कि सोहबत का जिक्र है, तो ऐसे लोगों की सोहबत में भी ना बैठें जो आपके ईमान को, आपके यकीन को कमजोर, वो शक वाले लोग हैं। और जो अहले शक होते हैं वो बहुत ही मुसीबतों में फंसते हैं, यहाँ भी और वहां भी बहुत मुसीबत में फंसते हैं। हजरत अल्लामा जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह की एक बात मुझे यहाँ याद आ रही है, आप कहिए तो अर्ज कर दूं, क्योंकि अगर ऐसी सोहबत में आप बैठते हैं जो आपके ईमान को, यकीन को कमजोर कर दे और आपको शक में मुबतला कर दे, शक में मुबतला करते हैं लोग,
कि आप कैसे कह सकते हैं कि हुजूर को इल्म गैब है कि नहीं, वो आप कैसे कह सकते हैं कि वो मालिक हैं, ये चीजें होती हैं कि नहीं, कहते नहीं कहते। हजरत अल्लामा रूमी रहमतुल्लाह क्या फरमाते हैं, लिखते हैं कि एक कोई चरवाहा था, बकरी चराता था और बकरी का रेवड़ लेकर जाता था दरिया पार करके, उधर जो चरागाह थी वो उधर थी, तो वो लेके जाता था उसको चराता था, तो नाव से जाता था, कश्ती से, दो आने उसके लगते थे। तो इमाम साहब के पास आया, मौलवी साहब के पास, उनसे कहा हुजूर कोई ऐसा तरीका बताइए कि ये दो आने मेरे बच जाएं, मुझे रोज जाना पड़ता है, रोज आना पड़ता है, तो कोई तरीका बता दें कि ये दो आने मेरे बच जाएं और मैं जो है वो चरागाह पर भी चला जाऊं। तो इमाम साहब मुस्कुराए, क्योंकि इमाम साहब लोगों के पास अक्सर ऐसे लोग आते रहते हैं जो नया नया तरीका पूछते रहते हैं, ये उलमा हमारे पीछे बैठे हैं, इनको अच्छा तजर्बा है कि लोग कैसी कैसी बातें जो है वो इमामों से, उलमा से पूछते हैं, कैसे कैसे सवाल करते हैं। तो अब वो कहने लगा कि कोई तरीका बताएं, तो इमाम साहब मुस्कुराए, मुस्कुरा कर कहा ऐसा किया कर कि दरिया पर जाकर तैबंद उठाया कर और बिस्मिल्ला पढ़ के पार कर लिया कर, तो नाव का खर्चा बच जाएगा। अब उन्होंने तो यूं ही ये बात कह दी, लेकिन वो चरवाहा जो है वो दरिया के किनारे पहुंचा और उसने तैबंद उठाई और बिस्मिल्ला पढ़ के चल दिया, दरिया पार कर लिया, रेवड़ भी पूरा दरिया पार कर गया, ये काम चलता रहा उसका, कई महीने गुजर गए। एक दिन जब वो दरिया पार करके आने लगा, अच्छा हिकायात जब हम लोग सुनाते हैं तो लोग बहुत शक में मुब्तला हो जाते हैं कि ये कहां से सुना रहे हैं, यानी अब तो लोगों को हदीसे पाक पर भी लोग बात करने लगे हैं ना, तो हजरत बैठे हैं और ये सब उलमा बखूबी जानते हैं कि कोई आमाल के अतबार से फजाइल में कोई हदीस सुनाई जाए तो लोग उस पर भी बहुत बहस करते हैं, ये कहाँ से आपने सुनाई, ये जो है वो हमेशा अहले सुन्नत वल जमात का मामूल है कि वो हिकायात ले आते हैं, ज़ईफ़ हदीसें ले आते हैं, और आप पढ़िए इतने मौर्रखीन इतनी तारीख लिखने वाले सब ने ये कहा, आप ये कहते हैं फलां ये वो, लेकिन बहरहाल मैं इस पर अभी कलाम नहीं कर रहा हूँ, मैं तो ये यकीन की बात आपसे बयान कर रहा हूँ, आप सुन लें इस बात को, बहुत खास बात है। वो कहने लगा कि देखा कि एक महीने के बाद जब पार करने लगा दरिया तो देखा कि इमाम साहब भी खड़े हुए हैं, और शाम का वक्त है, सूरज डूब गया, तो मल्लाहों ने कश्तियां छोड़ दी कि अब हम नहीं जाएंगे दरिया के पार। तो उसने कहा हजरत आप यहाँ क्यों खड़े हैं, कहा कि सारे मल्लाहों ने कश्तियां छोड़ दी हैं, मैं पार कैसे जाऊं। कहा अरे आपने मुझे वजीफा बताया और आप ही पार नहीं जा पा रहे, यानी मैं तो आपके बताए हुए वजीफे से पार कर रहा हूँ और आप खुद नहीं पार कर पाने। का क्या वजीफा, का आपने नहीं कहा था बिस्मिल्ला पढ़कर दरिया पार कर लिया कर, मैं तो उस दिन से वैसे ही पार करता हूँ, मेरे दो आने बच जाते हैं, बच्चों को खाना खिलाता हूँ। कहने लगे अच्छा तो क्या वाकई तू बिस्मिल्ला पढ़कर दरिया पार कर लेता है। उसने कहा बेशक आप देखिए, उसने तैबंद उठाई, बिस्मिल्ला पढ़ा और दरिया में गया और आधी दरिया तक पहुंच गया, और आधी दरिया से कहने लगा हजरत आप भी आइए। तो इमाम साहब ने भी डरते झिझकते बिस्मिल्ला पढ़ी और दरिया में, मैं इमाम साहब की तजलील नहीं कर रहा हूँ लेकिन मैं यहाँ जो बात बताना चाहता हूँ वो मकसद आप समझने की कोशिश कीजिएगा कि वो दरिया में उतरे, कुछ दूर चले तो वो डुबकियां लेने लगे, दौड़ कर आया और उसने उनको उठाया, कंधे पे बैठाया और किनारे पर लाकर पूछा हजरत आप ही ने मुझे वजीफा बताया और आप ही दरिया को पार नहीं कर सके, क्या बात है। इमाम साहब ने कहा जो यकीन की दौलत अल्लाह ने तुझे दी है वो मुझे नहीं दी है, ये जो यकीन की दौलत है ये बहुत बड़ी चीज है, ये बहुत बड़ी चीज है, वो सोहबतें जो तुम्हारे यकीन को मुजमहिल करें, ऐसी सोहबतों से बचो और परहेज करो ऐसे लोगों से जो अगर में मगर में शक में रहते हैं। सबसे बड़ी चीज यकीन है, यकीन पैदा करो, यकीन दुआ की मकबूलियत तकवे की बुनियाद पर नहीं, बिला शुबा मुत्तकी लोगों की दुआएं कबूल होती हैं, लेकिन दुआ की कबूलियत का मदार यकीन पर रखा गया है, जो जितने यकीन से दुआ करता है अल्लाह उसकी दुआओं को सुनता है। आपको दुआओं पर यकीन नहीं है, आप तो कहते हैं हजरत सैयद साहब दुआ कर दें, काजी साहब दुआ कर दें, मौलाना साहब दुआ, यहाँ दुआ वहां दुआ, मैं मना नहीं करता, बिला शुबा इन बुजुर्गों की दुआओं में अल्लाह ने असर रखा है, लेकिन जितनी दुआ में असर आपके कि अल्लाह तबारक व तआला से आप गिड़गिड़ा कर दुआ करें और अपने गुनाहों से तौबा करें और यकीन रखें कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा तो अल्लाह जरूर आपकी दुआओं को कबूल करेगा, लेकिन आप यकीन की मंजिलों में पहुंचेंगे तब तो जब आप उस
उस जगह तक सफर करेंगे तब तो आप यकीन से दूर हो गए हैं। और ये भी सोहबतों का नतीजा है कि खराब सोहबतों ने आपको शक में, आप कहेंगे हम तो ऐसे लोगों की सोहबत में नहीं बैठते, मैं कहता हूँ ये मोबाइल ये भी एक बहुत बड़ी सोहबत है, ये बहुत बड़ी सोहबत है कि जब आप इसको ऑन करते हैं तो इसमें न जाने कैसे कैसे लोग आपकी स्क्रीन पर आते हैं, जो जिनकी सोहबत में आप बैठते हैं, जो आपको बताते हैं, बहकाते हैं, गुमराह करते हैं, न जाने क्या कुछ करते हैं, ये सोहबतें हैं। और हमने तो अपने असातिज़ा से सीखा और पढ़ा अपने शुयूख से कि जब बंदा किसी बुजुर्ग की किताब पढ़ता है तो वो उसकी सोहबत में होता है। हम किसी की किताब, किसी बुजुर्ग की किताब पढ़ें तो हम उस बुजुर्ग की सोहबत में होते हैं, उसकी सोहबत हासिल हो रही होती है। लेकिन हमारा ताल्लुक किताबों से टूट गया, हम तो किताबें पढ़ते नहीं, हमें तो मुताला का शौक नहीं रह गया कि हम किसी वक्त बैठ करके कुछ किताब पढ़ लें। इल्ला माशाल्लाह मैं नहीं कहता, लेकिन आप आज से 20 साल पीछे झांक कर देखें, ये जिनके घर में मैं बैठा हुआ हूँ, जनाब अयाज साहब के वालिद ग्रामी, जनाब मरहूम फारूक साहब, मुख्तार साहब कुबला, अल्लाह तबारक व तआला उनकी मगफिरत फरमाए, उनकी मजार पर रहमतों का नुजूल फरमाए, ये मैंने अक्सर देखा कि ये बुजुर्गों की सोहबत में रहते थे। अक्सर मेरे दादा के साथ, हुजूर खली के मिल्लत के साथ मैंने उनको देखा कि वो रहते थे, और उनके ईमान के मुकाबले में आप इनके ईमान का मुकाबला उनसे नहीं कर सकते, उनके यकीन का मुकाबला उनकी औलाद से नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो बुजुर्गों की सोहबत में थे, कभी काजी साहब की सोहबत में, कभी मौलाना साहब की सोहबत में, कभी खली के मिल्लत की सोहबत में, कभी जो है वो, यानी कितनी बड़ी बड़ी सोहबतें, और ये सोहबतें यकीन देती थी, ईमान देती थी, ईकान पैदा करती थी। आज जब हमने अपनी सोहबतों को समेट लिया और अपनी सोहबतों के हवाले से हम गैर मोहतात हो गए और हमने तवज्जो नहीं की कि हम किन लोगों के साथ उठ रहे हैं, किन लोगों के साथ बैठ रहे हैं, हमारा खाना पीना किन लोगों के साथ है, हमारा चलना फिरना किन लोगों के साथ है, हम किसके साथ हंसी मजाक कर रहे हैं, हमारा वक्त किन के साथ गुजर रहा है, हमारे बच्चों का वक्त मोबाइलों पर कैसे लोगों के साथ गुजर रहा है, जब हमने इससे नजर जो है वो फेर ली तो उसका नतीजा ये निकला कि हमारी दुनिया भी खराब हुई और हमारी आखिरत भी तबाह हो रही है, और हम अपने ईमान के मामले में भी इतने कमजोर से कमजोर होते जा रहे हैं। आप देखिए, गौर कीजिए, कितनी बड़ी बड़ी बातें हैं, ये सिर्फ कहने की नहीं है, अमल करने की है कि आप इन पर अमल कीजिए और कोशिश कीजिए कि आपकी सोहबत अच्छी हो सके, अच्छे लोगों की सोहबत में बैठिए। देखिए, जब हम कोई किताब पढ़ते हैं तो उसकी, उस बुजुर्ग की सोहबत में होते हैं, उस बुजुर्ग की सोहबत हासिल होती है। अगर आप किताबों के मुताले का शौक करें, 20 साल जो बात मैं कह रहा था पलट कर देखें, हर घर के अंदर आपको लाइब्रेरी मिलेगी, हर बूढ़ा बुजुर्ग आपको जो है वो चंद किताबें उसके घर के अंदर जरूर मौजूद होंगी जिनको वो लोग पढ़ते थे। इसी चुनार की सरजमीन पर मैंने अपने शहर की बात कर रहा हूं, ये मेरा मदरलैंड है। आप देखिए, मैंने देखा है कि यहां बड़े बड़े बुजुर्ग थे, अब मैं नाम गिनाऊं, कई ऐसे बुजुर्ग हमारे बुजुर्ग होते थे, टिकोर में रहते थे शाकिर दादा, आप लोग बहुत सारे लोग जानते होंगे, यानी इस तरह के और बहुत सारे लोग थे। एक हमारे फारूक नाना थे, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, उनकी कब्र पर रहमत और नवार की बारिशों का नुजूल फरमाए, तो वो भी, अब कितने लोग थे ऐसे जो जिनके घरों में किताबें रखी थी और वो किताब पढ़ते थे, और जब उनको समझ में नहीं आता था तो वो किसी आलिम दीन से पूछते भी थे कि मुझे बताएं मैंने ये किताब में ये पढ़ा ये पढ़ा, तो उनके दिल में एक शौक था, एक जज्बा था कि मुझे कुछ चीज हासिल करनी है, कुछ पढ़ना है, कुछ अपना वक्त लगाना है। लेकिन हमारे दिलों में अब ये जज्बात नहीं रह गए और अब हमारे दिलों में ये जो है वो तमन्नाएं नहीं रह गई। हमारे पास जितना वक्त है वो हम क्या चाहते हैं कि किसी ऐसे इंसान के पास बैठे जो कुछ दुनियादारी की बात हमें बताए, कुछ यहाँ की बात, कुछ वहां की बात। कुछ वक्त निकाला कीजिए अपनी जिंदगी से, कुछ वक्त निकालिए और अच्छे लोगों को तलाश कीजिए, जहां वो आपको मिल जाए वहां आप उनकी सोहबत में बैठ जाइए, जहां वो आप को नजर आ जाए। अब ये दुनिया धीरे धीरे बुजुर्गों से जो है वो बुजुर्ग हमारे दरमियान से उठते जा रहे हैं। कितने बुजुर्ग, कितनी बड़ी बड़ी शख्सियतें धीरे धीरे हमारे दरमियान से उठ रही हैं। अब वो सोहबतें बाकी नहीं रही हैं, अब नहीं रही हैं, तो अब जो लोग अभी बाकी हैं, मौजूद हैं, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उन्हीं लोगों की सोहबत में कम से कम बैठ जाए। और याद रखिएगा ये बात, बहुत तवज्जो तलब बात है, कि जो उलमा आपको मयसर हैं, जो लोग आपको मयसर हैं, आप उनके अंदर नक्स निकालने के बजाय उनकी सोहबत को इख्तियार कीजिए और उनकी अच्छी बातों को कबूल
करने की कोशिश कीजिए कि हम उन्हीं से वो चीज हासिल करें। यानी ये आपके मस्जिद का जो इमाम है, आप चाहते हैं कि वो मुफ्ती आजम हो जाए, तो ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि हज्जाज बिन यूसुफ से किसी ने कहा था कि तू बड़ा जालिम बादशाह है, तो हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत को क्यों नहीं पढ़ता, उनकी तरह बादशाह बन जा, यानी आदिल बन जा, जालिम क्यों बनता है। उसने कहा था तुम अबू हुरैरा जैसी रियाया बन जाओ, मैं उमर जैसा बादशाह बन जाऊंगा। तो आप जैसे हैं वैसे लोग आपको दस्तयाब हैं, वैसे लोग आपको मयसर हैं। आप उनमें कमियां ना निकालें कि फला आलिम ऐसा, न जाने कितने लोग ऐसे होते हैं। ये मैं इस्लाह के लिए आपके लिए बात कर रहा हूं कि बहुत सारे उलमा आते हैं, उनकी तकरीर, फिर आप कहते हैं फला ने ये तकरीर, अरे उनकी तकरीर क्या, अरे फला क्या बोलेंगे, फला ने क्या कहा। जो बात उनकी तकरीर में आपको अच्छी लग जाए उस बात को आप कबूल कर लें, उस बात को ले लें, और जो बात आपके समझ में नहीं आती आप उसको छोड़ दें, लेकिन नक्स निकालना इस चीज को तर्क कर दें, छोड़ दें। अगर आप खूबियों को जमा करने लगेंगे तो आपके जाते वक्त आप अपने बच्चों को चंद खूबियां देकर जा सकेंगे, लेकिन अगर आपने सिर्फ बुराइयों को जमा किया है, आपने सिर्फ अयूब देखे, आपने सिर्फ नक्स देखा है, तो आप जाते वक्त अपने बच्चों को क्या चीज देकर जाएंगे। वो सोहबतें जो आपको मयसर हो गई है किसी दौर में, दुनिया के किसी लम्हे में जिंदगी के, उन सोहबतों को अपने बच्चों को भी अता करें। वो कैसे अता होंगी, जब उन सोहबतों का जिक्र आप अपने बच्चों से करेंगे। हमसे ज्यादा आप अपने बच्चों को बातें बताया कीजिए, उनको पढ़ाया कीजिए, कुछ बातें बताया कीजिए कि जो है वो उन सोहबतों के बारे में जान सकें। बात लंबी हो रही है, मैं खत्म करने जा रहा हूं, लेकिन मैं तो सोच कर आया था कि मैं 10 मिनट बोलूंगा खत्म कर दूंगा, लेकिन होता यह है कि जब मैं मेंबर पर आता हूं और देखता हूं कुछ लोग सुन रहे हैं, तो मुझे हया आती है कि मैं जो है वो कैसे जो है वो यानी नजर फेर लूं और मैं अपनी सहूलत के लिए आपको छोड़ के चला जाऊं। तो जो बात मैं दे रहा हूं रात के इस आखिर मरहले में, ये कबूलियत का वक्त है। सारे स्टेज पर बैठे हुए हैं, अल्लाह इनके सदके में इनकी दुआएं लेना चाहता हूं कि चंद बातें जो मैंने की हैं आपसे, आप उसे कबूल फरमाएं और उस पर अमल करने की कोशिश कीजिएगा। एक आखिरी बात याद रखिए कि ये जो बुजुर्गान दीन हैं, इनकी तरफ इनकी सोबत हासिल करने से अगर कोई बुजुर्ग दुनिया से तशरीफ ले भी गया है, तो अगर कोई बंदा इस ईकान के साथ, इस यकीन के साथ कि मैंने जिंदगी में तो इसका जमाना नहीं पाया, लेकिन इसकी कब्र जो है या इसका मजार जो है वो फला जगह पर है, मैं उससे कुछ फैज हासिल करूंगा। यानी अगर मैं अल्फाज की सोबत नहीं ले सका हूं, तो मैं अनवार की सोबत तो हासिल कर सकता हूँ। वो रहमतें जो इसके मजार पर बरस रही हैं, इनके आस्ताने पर बरस रही हैं, उन आस्ताने से तो हम फैजान हासिल कर सकते हैं। और उससे हमें फायदा क्या मिलता है, अगर आप इजाजत दे दें तो मैं इस बात को पूरा कर दूं, और अगर आप कह दें तो मैं खत्म कर दूं। इजाजत है, आखिरी बात, इससे आप अकीदा भी लेंगे। याद रखिए, इन औलिया की सोबत, सच्चों की सोबत, लोग कहते हैं आप क्या मिलता है औलिया से, हमारा दावा यह है, खुदा की कसम, हमें इन औलिया की बारगाह से जन्नत मिलती है, जन्नत मिलती है, औलिया की बारगाह से जन्नत मिलती है। कोई पूछेगा कैसे मिलती है, मैं अभी यही साबित करने के लिए तैयार हूं, हजरत बैठे हैं और मैं सियास से साबित करूंगा। पढ़िए मेरे आका ने क्या इरशाद फरमाया, बनी इसराइल का वो शख्स, आपने बारह ये वाकया सुना होगा, लेकिन आप पढ़िए, गौर तो कीजिए, वो शख्स जिसने 99 कत्ल किए थे, 99 कत्ल करने के बाद उसने किसी से पूछा के बताओ क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है, क्या मुझे माफी मिल सकती है। तो जिससे उसने पूछा वो भी यानी इल्म तो रहा होगा लेकिन फैजान इल्म नहीं था। आलिम भी दो तरह के होते हैं, दो तरह के उलमा होते हैं। एक उलमा वो होते हैं जिनको इल्म तो मिला होता है लेकिन फैजान इल्म नहीं मिला होता, और एक वो उलमा होते हैं जिनको इल्म भी मिलता है और फैजान इल्म भी मिलता है, जिसको आप आम जबान में कहते हैं खुश्क उलमा कहते हैं ना। तो एक आलिम वो होता है जिसको फैजान इल्म भी मिला होता है। तो उनकी मुलाकात किसी ऐसे से हो गई कि जिसको इल्म तो था लेकिन फैजान इल्म नहीं था, और कुरान कहता है फसअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, जब तुम्हें पूछना हो, सवाल करना हो जो तुम नहीं जानते हो, तो किसी अहले जिक्र से पूछो। हजरत एक इल्मी शख्सियत है, आप इनसे पूछिए कि कुरान का उसलूब तो बड़ा यानी प्यारा है, लेकिन अल्लाह कह सकता था कि किसी अहले इल्म से, हालांकि अहले जिक्र का मतलब भी अहले इल्म है, लेकिन कुरान ने यहाँ अहले जिक्र क्यों कहा,
अगर आप इस पर तवज्जो करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अहले जिक्र कुरान ने क्यों कहा है। अहले इल्म भी कह सकता था कि जब तुमको मालूम नहीं है तो किसी इल्म वाले से पूछो, लेकिन कुरान ने कहा कि अहले जिक्र से पूछो। अब वक्त नहीं है कि मैं इस पर बात करूं अहले जिक्र कौन है और अहले इल्म कौन है, लेकिन ये बात आप याद रखिए, बस इस पॉइंट को याद रखिएगा, इल्म अलग है और फैजान इल्म अलग है। यानी इल्म हासिल करके, इल्म हासिल करके कोई कुरान का तर्जमा करे सिर्फ इल्म हासिल करके, तो हो सकता है कि वो तर्जमा तो कर दे लेकिन उसके तर्जमे में कहीं ऐसा ना हो कि कुरान जो कहना चाहता हो वो कुरान के उस मफहूम को समझ ना सके और दुनिया को समझा ना सके, कुरान के उस मिजाज को दुनिया तक पहुंचा ना सके सिर्फ इल्म की बुनियाद पर। कुरान के मिजाज और कुरान के मफहूम को दुनिया तक वो पहुंचा सकता है जिसको इल्म भी मिला और फैजान इल्म भी मिला हो। अगर आसान लफ्जों में बात कहूं खुल के तो यूं कहूंगा कि अगर इल्म मिलेगा तो कोई अशरफ अली तो बन सकता है, कोई इस्माइल देहलवी तो बन सकता है, अगर इल्म मिले तो कोई कासिम नौनतवी तो बन सकता है, लेकिन खुदा की कसम जब इल्म के साथ फैजान इल्म मिलता है तो फिर इंसान आला हजरत बनता है, मुफ्ती आजम बनता है, मुजाहिद मिल्लत। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्ने हुजूर मुजाहिद मिल्लत, फैजान आला हजरत। और ये भी याद रखिए कि आला हजरत भी कोई यूं नहीं बनता, ये भी सोहबतों का नतीजा है। मुफ्ती आजम भी कोई यूं नहीं बनता, ये भी सोहबतों का नतीजा है। यानी मौलवी कभी भी उस वक्त तक कामयाब नहीं होता, इस मजमून को मौलाए रूम ने बयान किया, मौलवी हरगिज न शुद्ध मौलाए रूम ता गुलाम शम्स तबरेजी न शुद्ध। मौलवी उस वक्त तक मौलाए रूम नहीं बनता जब तक कोई उसे शम्स तबरेज ना मिल जाए, अल्लाह वाला ना मिल जाए। तुम कहते हो सोहबतों की क्या जरूरत है, सोहबतें वो हैं, वो सोहबतें हैं खुदा की कसम, सोहबत का वो मकाम है कि जो मोहम्मद अहमद को महबूब इलाही बनाती है, सोहबत वो है जो महमूद नसीरुद्दीन को चिरागे दहली बनाती है, सोहबत वो है जो किसी को बंदा नवाज बनाती है, सोहबत वो है जो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को जो है वो क्या मकाम अता करती है, सोहबत वो है जो शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी को सिलसिले सोहरवर्द का बानी बना देती है। सोहबतें बहुत बड़ी चीज है, सोहबत जिसको मिल जाए, अगर आला हजरत को कानवादे मारहरा की सोहबत मिली, आले रसूल की सोहबत मिली तो उन्हें आला हजरत बना दिया। ये सोहबतें इंसान को कहां से कहां ले जाती हैं। आप इस पर गौर तो करें कि जिसको हुजूर की सोहबत मिली और जिसको मेरे आका की सोहबत मिली, उसमें से वो कौम जो नमक और काफूर का फर्क नहीं जानती थी, उस कौम के अंदर सोहबते रसूल मिली तो फारूक आजम पैदा हो गए। वो कौम जो माँ के साथ जिना करती थी, हुजूर की सोहबत मिली तो माँ के कदमों को चूमने लगी, कोई सिद्दीक अकबर बन गया, कोई उस्मान गनी बन गया, कोई मौलाए कायनात। आप तवज्जो तो करें, सोचे तो सही कि सोहबतों का मकाम क्या है। फिर अपनी सोहबतों पर कोशिश कीजिए कि ये सोहबतें कितनी बड़ी चीज है, कितनी बड़ी चीज है। तो फरमाया, मैं अर्ज ये कर रहा था कि वो 99 आदमी का कत्ल करके उसने किसी ऐसे इंसान से पूछ लिया कि जो अहले इल्म तो था लेकिन अहले जिक्र नहीं था, यानी फैजान इल्म नहीं था। तो जब उसने कहा नहीं हो सकता, माफी नहीं मिल सकती, नहीं मिल सकती, तो जब ये कह दिया तो उसने कहा कि फिर 99 गिनती क्यों रखनी है, गिनती पूरी कर लेते हैं। उसने उसका भी कत्ल कर दिया, 100 पूरे हो गए। बहुत तवज्जो से बात सुनिए, दावा वही है कि औलिया की सोहबत से मिलता क्या है, उनकी बारगाह से मिलता। बस इस बात को पूरा करके मैं खत्म कर दूंगा। फरमाया कि वो हुजूर इरशाद फरमाते हैं, आप तवज्जो करें, वो चला आगे, किसी और से मुलाकात हो गई। अब की बार जिससे मुलाकात हुई लगता है उसे इल्म भी था और फैजान इल्म भी था। उसने कहा कि क्यों नहीं माफी मिल सकती, क्यों नहीं माफ किया जा सकता, बिल्कुल माफ किया जा सकता है, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद होने की जरूरत नहीं है, माफी मिल जाएगी, लेकिन एक काम करो, करीब में अल्लाह वालों की बस्ती। देखो मैं हदीस बयान कर रहा हूँ, और अगर आप कहेंगे ना ये सारे उलमा बैठे इनकी जिम्मेदारी पर, हजरत की जिम्मेदारी पर ये बात कह रहा हूँ, आप इस पर, इसके रिजाल पर, इसनाद पर बात
नहीं कर सकते, आप इस पर बात करेंगे तो आप यानी कि आप पार नहीं हो पाएंगे। याद रखिए ये हुजूर इरशाद फरमा रहे हैं। और इसराइलियात इसराइलियात कहकर इसराइलियात का मजाक उड़ाने वालों, इसराइलियात तब तक इसराइलियात होती है जब तक उसे हुजूर ना बयान करें। हुजूर बयान कर दें तो फिर वो इसराइलियात नहीं रह जाती बल्कि हुजूर की हदीस बन जाती है, हुजूर की हदीस बन जाती है। हुजूर बयान फरमा रहे हैं, हुजूर कह रहे हैं कि वो चला, और जब चला तो किसी ने कहा कि माफी मिल सकती है लेकिन अल्लाह वालों की बस्ती करीब में है, वहां जाओ अल्लाह तुम्हें माफी देगा। अब वो चला, जैसे उसने कदम बढ़ाया कुछ दूर चला, मौत का फरिश्ता आ गया। मौत का फरिश्ता आया तो मौत का फरिश्ता तो किसी वक्त भी आ सकता है, किसी जगह भी आ सकता है, उसका कोई वक्त जो है आपको मालूम नहीं है। अब वो मौत का फरिश्ता आया और रूह जो है उसकी परवाज कर गई, रूह निकल गई। अब देखें ये बात तो असल में जो है वो तौबा के बाब में है, लेकिन आप अगर तवज्जो करेंगे तो ये फजाइल औलिया के बाब में भी है, यानी इससे ये पहलू निकल सकता है। और क्यों नहीं निकलेगा, जब हुजूर की हदीस से पाक है, हुजूर की हदीस से क्या एक ही पहलू निकलता है, एक ही बात निकलती, कितनी बातें हुजूर की हदीस से निकल। जब गालिब और मीर के पहलू में उनके शेरों में हश्त पहलू हो सकते हैं तो हुजूर की बात के कितने पहलू होंगे, हुजूर के कलाम का कोई जवाब क्या आ सकता है। मेरे आका अफसौल अरब है, मैं निसार तेरे कलाम पर मिली यूं तो किसको जबान नहीं, वो सुखन है जिसमें सुखन ना हो, वो बयां है जिसका बयां नहीं। तो हुजूर के की बात में कितने पहलू होंगे। फरमाया कि अब यहां से आप तवज्जो करें, रूह निकल गई, जब रूह निकली तो दोनों फरिश्ते आ गए, जहन्नम के भी और जन्नत के भी। अपने दिल पर हाथ रखकर बताइए कि फरिश्ते कौन भेजता है, अल्लाह भेजता है ना, अल्लाह ही के हुक्म से आते हैं। फरिश्ता कह ही उसे हैं जो अल्लाह की मर्जी से हर काम करे, जो अल्लाह के हुक्म से हर काम करे। तो आप मुझे बताइए कि फरिश्ते अल्लाह की मर्जी से आते हैं तो मेरे मालिक ये दोनों फरिश्तों के आने का क्या मतलब है कि जन्नत के भी फरिश्ते आए, जहन्नम के भी फरिश्ते आए, कि ये 100 आदमी का कातिल है, अजाब के फरिश्ते कहते थे इसे हम जहन्नम में लेकर जाएंगे, जन्नत के सवाब के फरिश्ते कहते थे नहीं इसे हम जन्नत में लेकर जाएंगे। अब यहां से औलिया के दरवाजे और उनकी सोहबत का बयान शुरू होता है। ये बात मैं यहीं पर खत्म कर देता हूं, अगर मुझे मौका मिला तो मैं उर्स की तकरीब में इंशाल्लाह परसों 25 दिसंबर को अल्लाह ने चाहा तो मैं इसको बयान करूंगा, अल्लाह ने तौफीक दी तो मैं इस पर बात करूंगा कि ये सोबतें कैसे काम करती हैं। तो आप बस यहीं पर मैं अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम करता हूं और आपसे अपील करता हूं इस बात के साथ कि मौत का फरिश्ता किसी वक्त भी आपके पास आ सकता है, किसी जगह भी आ सकता है। तो इसलिए अपनी जिंदगी का मुहासबा कीजिए और ये मत सोचिए कि हम को जो है वो इख्तियार मिला है। हुजूर ने इरशाद फरमाया अल बिर्रु ला यबला, हुजूर ने इरशाद फरमाया वल इस्मु ला युनसा, हुजूर फरमाते हैं इमल मा शिता, जो जी में आए करो, लेकिन याद रखना कमा तदीन तदान, जो तुम करोगे वैसा ही तुम्हें भरना पड़ेगा, जो तुम करोगे तुम्हें उसका बदला जरूर मिलेगा। इसलिए अपनी मौत को याद रखिए, नेक बनने की कोशिश कीजिए, सोहबतों को अच्छा कीजिए। अल्लाह हम सबको नेक सोहबतें, अच्छी सोहबतें عطا فرمائے۔ استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه واله وسلم، وما علينا الا البلاغ۔ ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سوشل میڈیاز کے ذریعے سنیوں کی آواز کو بہت دور تک جو پہنچا رہے ہیں وہ کرامت ساؤنڈ سسٹم जो इस पूरे जलसे की आइडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, आप यूट्यूब पर करामत रिकॉर्डिंग सर्विस को सब्सक्राइब करें और इस पूरे प्रोग्राम को आप वहां से हासिल कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग कोई नहीं करेगा।